My dear students, now we will discuss about computer, that is a machine. So there are different pictures are showing here. They are television, juicer, scooter, cooler, mixer and refrigerator. As we know, by using television, we can see different games, different pictures, okay, different kind of TV channels, everything we can able to see using television. Next come to juicer. So juicer means what? It is one kind of device we can make some juice using some fruits, vegetables. We can use it and we can make it some juice, very different juice we can know very well. Next, what is scooter? Scooter means it is one kind of device or machines which helps us to move from one place to another. मतलब क्या है, हम लोग एक जगह पे और एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए बहुत आसान होता है यूजिंग स्कूटर, ओके, जो हम चल के बहुत दूर तक जा नहीं सकते. क्लियर? देन व्हाट इज कूलर? कूलर इज आल्सो वन काइंड ऑफ डिवाइस व्हिच कूल द पर्टिकुलर एरिया और पर्टिकुलर रूम, यू कैन से. सो एज यू नो, ड्यूरिंग समर सीजन ओनली वी आर यूजिंग कूलर और यू कैन से एयर कंडीशनर, एसी. बट ड्यूरिंग विंटर वी आर नॉट यूजिंग ना, बिकॉज टेम्परेचर इज वेरी लेस ड्यूरिंग विंटर. दैट्स व्हाई वी आर नॉट यूजिंग कूलर ड्यूरिंग विंटर. देन मिक्सर. व्हाट इज मिक्सर? मिक्सर इज ऑल्सो वन काइंड ऑफ डिवाइस व्हिच मिक्स द रॉ मटेरियल्स और व्हिच पाउडर द रॉ मटेरियल्स, यू कैन से मेक इट पाउडर, ओके. देन रेफ्रिजरेटर. So refrigerator means what? It cool the things. It cooling all these things, whatever inside the refrigerator. Means, you know, the use of refrigerator, it keeps cooling inside the materials like vegetables, fruits, any foods we can keep it inside, so that it will not waste our food or any other things, you can say. So it will be long term. So these are the pictures of different machines we know. Machines are man-made things. What is man-made? Man-made means हम लोग खुद ये machines को बनाया, means आदमी ने ये machines को design किया, okay? They help us to do different types of work. They help us means वो ये all the machines हम लोग को बहुत help कर रहे हैं और अलग अलग तरीके से help कर रहे हैं. देखो, टीवी का काम जो है, जूसर का काम अलग है, जूसर का काम जो है, स्कूटर का काम अलग है. सो लाइक दैट अलग अलग डिवाइस मीन्स दे हेल्प अस डिफरेंट वर्क, ओके. सिमिलरली लेट अस गो फॉर अनदर थिंग्स. मशीन्स वर्क फास्ट. ऑब्वियसली आदमी ने और ह्यूमन बींग ने बनाया सही है मशीन को, बाकी इट विल वर्क फास्ट, बहुत जल्दी जल्दी काम कर देगा, ओके. सेकेंड थिंग, मशीन्स सेव आवर टाइम. सो सपोज हम लोग खुद उसको कोई भी चीज़ को बनाने के लिए जितना टाइम चाहिए, मशीन विल बी डू द सेम थिंग विथ वेरी लेस नंबर ऑफ टाइम, ओके. लेस टाइम इट विल टेक एंड इट विल डू द थिंग्स. नेक्स्ट, मशीन्स मेक आवर वर्क इजी. और ये मशीन्स क्या है, हमारा काम को बहुत आसान कर देता है. मशीन्स कनेक्ट वर्क ऑन देयर ओन. मतलब वंस मशीन स्टार्ट हो गया और हम लोग स्टार्ट किए, वो किसी का बात नहीं सुनेगा. अकॉर्डिंग टू वर्क ही विल डू, ओके. देन सम मशीन्स रन ऑन फ्यूल. सो फ्यूल मीन्स वर्ड लाइक एरोप्लेन, कार, फ्यूल मीन्स लाइक पेट्रोल और डीजल और किरोसिन, लाइक दैट दे आर कॉलिंग फ्यूल. सो एरोप्लेन, कार, बाइक, स्कूटर, एक्टिवा, एवरीथिंग दे आर रन बाय यूजिंग फ्यूल. क्लियर?
some machines work with human power. Human power means हम लोग खुद उसको चला सकते हैं. It will not any cost. मतलब not any cost means उसके लिए कोई fuel देना कुछ जरूरी नहीं है. हम लोग का just power देना है तो बस automatically it will work. Like rickshaw you can say, or some stitching machines you can say, bicycle. So these are the things we are riding or we are using without any fuel, or we can give some power. For that reason only these things are working properly. Now you can see some machines run on electricity means what? These are the machines like washing machine, fan, micro oven. So we cannot give some power so that it will work. It is not like that. So here for this device we need some, or we give some, or we will supply some power, that is electricity. Then only it will be work. Okay, so in some way computer is a machine which runs on electricity. So computer hum log jo use kar rahe na, so that is also work using electricity. It has the following features. देखो फीचर्स मीन्स इसका क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, कैसा काम कर रहा है, दैट इज कॉल्ड फीचर्स. इट इज अ स्मार्ट मशीन. ऑब्वियसली हम लोग का काम आसान कर देता है कंप्यूटर. बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स बनाना, लाइक पेंट करना, डिजाइन करना, ओके, वी आर गेटिंग मोर इजियर फ्रॉम इन आवर वर्क. इट वर्क्स व्हेन इट गेट्स ऑर्डर फ्रॉम यू. इट वर्क्स वेन इट गेट्स ऑर्डर फ्रॉम यू. मतलब हम लोग जैसे ऑर्डर करते हैं या जैसे कीबोर्ड यूज करते हैं, अकॉर्डिंगली इट विल वर्क. इट कैन स्टोर मैनी थिंग्स लाइक वर्ड्स, नंबर्स एंड पिक्चर्स. ऑब्वियसली यू नो वेरी वेल हम लोग कुछ भी टाइप करते हैं, नंबर्स हो या अल्फाबेट्स हो या एनी थिंग, इट कैन स्टोर. इट नेवर गेट्स टायर्ड. ह्यूमन बींग गेटिंग टायर्ड, हम लोग एक घंटा, दो घंटा, पाँच घंटा काम करने के बाद थक जाते हैं, गेटिंग टायर्ड, बट कंप्यूटर डज नॉट टायर्ड एनी मोर. कभी भी थक नहीं जाता है. ओके, इट कैन वर्क कंटिन्यूसली, बट एज ए डिवाइस, एज ए मशीन, वी शुड गिव सम रेस्ट, देन ओनली इट विल वर्क स्मूथली. इट नेवर मेक्स मिस्टेक्स. इट नेवर गिव मिस्टेक्स मीन्स ये कभी गलती नहीं कर रहा है. जैसे हम लोग इनपुट एंट्री करते हैं उसके हिसाब से ये आउटपुट हमें देता है. सो इट नेवर मिस्टेक, कभी भी गलती नहीं होता है. बाकी ह्यूमन बींग यू नो गलती तो होता है, ह्यूमन बींग मिस्टेक्स करता है ना. ओके.